सत श्री अकाल जी। अज आप एक खांसी और गले तो दसांदा बनाने जा रहे हैं जी। ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ने एक गिलास पानी चाहिए जी, जिमें कि 5-7 पत्तियां आपने तुलसी दी लैनियां ने जी। बिच आपने 1 चमच अजवैन पा देना जी। ठीक है, 2 ये बड़ियां इलायचियां तो 5-7 आपने छोटी इलायची पानी है। ठीक है, मैं चंगी तरह मामजस्ते च कुट के पा रही है। ठीक है, तो जो यदा असर चंगी तरह निकल जाए। इनू चंगी तरह उबाल आउण देना है। आप 1 गिलास पानी का पाया, जब अपना अद्धा गिलास पानी का रह गया जी, जब आपने बंद करना है। ठीक है, लो जी, थोड़ा जिहा आपने इहदे विच काला नमक पाउणा है। ठीक है, आप मीठा भी पा सकते हैं, शहद भी पा सकते हैं, पर अपने को शहद है तो आप शहद पा लेना ही। ठीक है, बाकी थोड़ी अपनी मर्जी है भी मीठा चीनी पानी है, गुड़ पाना, कुछ भी पा सकते हैं। पर ये ना बहुत ही फायदेमंद है। जिमें बच्चों अजकल हुण सर्दियों का मौसम आ रहा, खांसी हो जाती है, गला दुखन लग जाता, जुकाम हो जाता। इनू शाम टाइम आप जे बच्चे नूं पिलाइए ना, सुबह तक बिल्कुल ही ठीक हो जाऊगा जी। ठीक है, लो जी, अपना चंगी तरह रिझ रहा है दसांदा। जब तक अद्धा गिलास नहीं ना पानी का रह जाता है, बस जब तक इन्हों उबाली देंदे रहना है। चाहे थोड़ा घट फ्लेम ते कर लो, भी अच्छी तरह चंगी तरह बिल्कुल रिझ जे, इन्हां दा असर हो जाए बिल्कुल वधिया। तो करके आप थोड़ा इनू घट आंच ते रखा हुआ है। ठीक है, ये कोई बच्चे नहीं, भी बच्चे ही लै सकते हैं, बड़े भी लै सकते हैं। बहुत ही फायदेमंद है। कम से कम इनू 15 मिनट उबाली चंगी तरह आउण दिओ जी। ठीक है, लो जी, हुण अपना दसांदा रिझदे नूं 15 मिनट हो गए। हुण आपां इहदे विच 1 चमचा शहद दा पा देना है। ठीक है, लो जी, हुण आपां गैस बंद करता। हुण आपां इहनूं भुन लेना चंगी तरह। ठीक है, देखो आप 1 गिलास पाया सी, हुण अपना अद्धा गिलास ही रह गया। लो जी, हुण अपना दसांदा तैयार आ। ये ना आपां बच्चों नूं डेली भी दे सकते हैं रूटीन विच। ठीक है, जिमें शाम नूं डेली देता है। ठीक है, चमचा 2 चमचे जिमें कि आपां दवाई देने उस हिसाब नाल दे सकते हैं। तो इनू स्टोर करके भी रख सकते हैं। ठीक है, हफ्ता खंड रख लो स्टोर करके, तो आपां फिर आराम नाल बच्चे नूं दे सकते हैं। पर जिमें आपां जदे बनाया थोड़ा गरम गरम पिला देवे तो बहुत ही फायदेमंद है। ठीक है, जरूर ट्राई करियो जी। धन्यवाद। अगे जरूर शेयर करियो जी, कमेंट करके भी जरूर